प्रिय अपनी छोटी बिल्ली के साथ घर में खेल रही थी। खेलते खेलते बिल्ली से कांच का गिलास टूट जाता है। प्रिय की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह उसे घर से बाहर निकाल देती है। प्रिय बाहर बरसात में रोने लगती है और उसकी छोटी बिल्ली भीगी हुई एक कोने में दुबकी बैठी होती है। तभी प्रिय के पापा की नजर उन दोनों पर पड़ती है। वह जल्दी से बिल्ली को गोद में उठाकर प्रिय के साथ घर ले आते हैं। प्रिय और बिल्ली एक दूसरे को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। पापा माँ को डांटते हैं और समझाते हैं कि प्यार और अपनापन सबसे जरूरी होता है। अगर आप जानवरों से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।